सिर्फ आधा नींबू इस तरह से खा लो, आपको कितनी भी ज़्यादा खांसी हो रही हो, खांसते खांसते आपके फेफड़े फूल गए हों, या फिर आपको खांसी एक बार जब शुरू हो जाए तो रुकने का नाम ही नहीं लेती है, छाती में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, बलगम जमा हुआ है, आपको सूखी खांसी है, गीली खांसी है, या फिर आपको खांसने की वजह से, छींकने की वजह से सिर में इतना ज़्यादा दर्द रहता है कि आपसे वो बर्दाश्त भी नहीं हो रहा है, आपके घर में छोटे बच्चों को परेशानी है या फिर बुज़ुर्गों को परेशानी है, किसी को भी अगर ये दिक्कत है तो सिर्फ आपको आधा नींबू खाना है, और उस नींबू को कुछ इस तरीके से खाना है कि आपकी सर्दी, खांसी, बुखार जैसी ये समस्याएं जो हो रही हैं ना मौसम की वजह से, ये सारी अपने आप ख़त्म हो जाएंगी। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज पावरफुल इस नुस्खे को बना लेते हैं, और कैसे इसका इस्तेमाल करना है, कैसे इसको बनाना है, कितने दिन तक करना है, वो सब कुछ मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि ये जो नुस्खा है ना, ये बहुत ज़्यादा आजमाया हुआ है और बहुत ज़्यादा पुराना नुस्खा है। इससे आपकी कितनी भी पुरानी दिक्कतें हों, ये सर्दी, खांसी, या फिर बदलते मौसम से आपको हल्का फुल्का बुखार जैसा आ जाता है, ऐसा लगता है कि जैसे पूरे टाइम शरीर में बहुत ज़्यादा टूटन हो रही है, दर्द हो रहा है, बस लेटे रहो, सिर भारी सा रहता है, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता, बिल्कुल लेजीनेस रहती है शरीर में। तो अगर आपके साथ इनमें से कोई भी समस्या है ना, तो आपको ये नींबू ज़रूर खाना है, और किस तरीके से खाना है वो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो पहले यहाँ पर हमने आधा नींबू लिया है और उसके बीजों को निकाल दिया है। आधा नींबू मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, सिर्फ आधा नींबू आपको खाना है, और देखिए मैं आपको खाकर भी बताऊँगी, दिखाऊँगी कि ये किस तरीके से काम करता है और कैसे इसको आपने खाना है। तो देखिए यहाँ पर हमने नींबू के जो बीज थे वो निकाल दिए। उसके बाद हमने ले लिया है अदरक कूटने वाला खल्लड़, उसमें डालना है आपको 2 लौंग, जैसे जैसे मैं बता रही हूँ सेम आपको बनाना है, और 6 से 7 आप ले लीजिए काली मिर्च। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से कूट कर इनका पाउडर बना लीजिए। अच्छा, पिसा हुआ अगर आपके पास पहले से पाउडर रखा है तो उसे मत लीजिएगा प्लीज़, अगर उसे लेंगे ना तो फिर आपको क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन अगर आप जब फ्रेश इसी समय पर कूटते हैं ना, तो उनकी बात ही अलग होती है। तो देखिए यहाँ पर हमने कूट लिया है, उसको हल्का सा दरदरा ही रखना है, ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, और इसे आप किसी भी दूसरे बर्तन में निकाल लीजिए। यहाँ पर ये आधा नींबू और एक व्यक्ति के हिसाब से मैं बनाकर आपको दिखा रही हूँ। अगर आपके घर में 2 मेंबर्स परेशान हैं, या फिर आपके घर में मतलब आपको ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप इस हिसाब से इनकी मात्रा बढ़ा सकते हैं। ये सिर्फ एक बार की और एक व्यक्ति के लिए मैं बता रही हूँ आपको। तो हमने उसके बाद ये दोनों चीज़ें निकालनी, उसके बाद इसमें डालना है आपको काला नमक। जितना हमारा मटेरियल काली मिर्च और लौंग का था, उससे जस्ट डबल आपने काला नमक डालना है, और इन दोनों चीज़ों को कर लीजिए मिक्स। अभी हमारी रेमेडी का ये जो पार्ट है ये कंप्लीट नहीं हुआ है, तो पहले इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें एक चीज़ और डालनी है लास्ट में। तो इसे तो साइड में रख देते हैं। तो जैसे जैसे मैं आपको प्रिपेयर करना बता रही हूँ, देखिए ये बहुत सिंपल तरीका है, बहुत ही पुराना दादी नानी का नुस्खा है, लेकिन ये काम का बहुत है। तो देखिए अब यहाँ पर ले लेना है आपको 1 से 1.5 इंच के करीब अदरक का टुकड़ा। इसे अच्छे से धो लीजिए और उसके बाद इसको बढ़िया से कूट लीजिए। कूटने के बाद में हमें यहाँ पर अदरक नहीं डालना है इसमें, ठीक है, बिल्कुल बारीक अदरक कूट लीजिए। आप ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं, कूट भी सकते हैं, लेकिन इसमें अदरक नहीं डालना, हमें इसमें अदरक का जूस डालना है। तो किसी भी आप स्ट्रेनर में लीजिए और इस अदरक को निकालिए, और इसका बिल्कुल एकदम मतलब ऐसा नहीं हाथ से निचोड़ के इसमें तो थोड़े से अदरक के टुकड़े आ जाएं, ऐसा नहीं, स्ट्रेनर में ही निकालिएगा, जिससे एकदम प्योर जूस निकलेगा। तो यहाँ पर हम इसे अपने हाथों से दबा दबा कर इसका जूस निकाल देंगे, और जूस आपको करीबन आधा चम्मच के करीब या 1 चम्मच के करीब इसमें डालना है। तो मैं हाथों से दबा दबा कर इसका पूरा जूस निकाल रही हूँ। मेरा अदरक ना काफ़ी ज़्यादा पुराना है, तो इसमें बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा जूस निकलेगा। अगर आप बिल्कुल अभी अदरक खरीद कर लाएँ तो आप नोटिस कीजिएगा इतना पतला जूस निकलता है उसमें, तो आप उसमें पूरा 1 चम्मच डालिएगा। लेकिन अगर आपका अदरक में रस जो है वो गाढ़ा है, तो आप इसमें आधा चम्मच डाल सकते हैं, ठीक है। हमें मतलब कहने का ये है कि ये हमारा पूरी तरह से गीला हो गया। तो देखिए अब ये हमारा मटेरियल जो है ये बनकर हो गया है तैयार। ये इतना ज़्यादा पावरफुल है। अब इसको आपको नींबू के साथ कैसे खाना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो देखिए हमारा ये जो जितना भी निकला है ना, इसे आप रख लीजिए, थोड़ा सा इसमें नींबू का रस निकाल दीजिए, क्योंकि नींबू में ना बहुत ज़्यादा रस आ रहा है इस समय, बहुत ज़्यादा जूसी आ रहा है। अब इसी में आप इसको डाल दीजिए, ठीक है। डालने के बाद में आप किसी भी फोक की मदद से भी इसमें नीचे ऊपर कर सकते हैं, या फिर चाकू से भी कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना क्या है, अभी इसे ऐसे खाना नहीं है, आप फटाफट से इसे लेकर चलते हैं अपनी गैस पर। जी हाँ, इसे अब हम पकाएंगे। गैस को ऑन कर लीजिए और स्लो रख लीजिए। उस पर इस तरह का कोई भी स्टेनर ले लीजिए, जिससे हम पूड़ी वगैरह, झारा वगैरह बोलते हैं कुछ लोग, तो इसे इस पर रख दीजिए, और इस पर ही आपको रख देना है नींबू, इस तरीके से। तो इसे ना बिल्कुल मतलब बहुत धीमे धीमे आग पर सेकना है, बीच में कभी तेज कर देंगे, कभी धीमे कर देंगे। इस तरीके से आपको कम से कम इसे 1 से 1.5 मिनट के लिए पकाना है, कम से कम।
कभी आप फ्लेम को थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं, थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, और बीच बीच में चाकू की मदद से ये जो हमने मटेरियल डाला है इसको अंदर की तरफ इसमें प्रेस कर देंगे, ताकि ये पूरी तरह से नीचे तक चला जाए और नीचे तक जो रस है वो अच्छे से इसके साथ मिक्स हो जाए और ये नींबू जो है बढ़िया तरीके से पक जाए। तो इसके पकने में ना कम से कम आपको 1 से 1.5 मिनट पूरा लगाना है। और इसी तरीके से जैसे मैं पका रही हूँ, कभी गैस को तेज कर देती हूँ, कभी स्लो कर देती हूँ, बीच बीच में आपने ऐसे करते रहना है और 1-2 बारी से बढ़िया से चाकू से अंदर बाहर इसके साथ कर देना है, इसका जो हमने वो लगाया है। तो इस तरह से जब तक मैं इसे पकाकर तैयार कर रही हूँ, तब तक आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूँ। साथ ही साथ ये बताइएगा कि आपके घर में कौन बहुत ज़्यादा परेशान है, या फिर आपके घर में किसी बुज़ुर्ग को बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है, गीली खांसी हो या सूखी खांसी हो, या फिर बच्चे बहुत परेशान हैं, किसी को भी है, आप इनमें से सबको दे सकते हैं। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी, वो भी मेरा बहुत ही ज़्यादा आजमाया हुआ नुस्खा है, उससे ना इतना ज़्यादा अमेजिंग रिजल्ट मिलता है और उससे कई जस्ट डबल इससे आपको रिजल्ट मिलेगा जब आप इसे आजमाएंगे। पहले ही खुराक से, सिर्फ पहली खुराक से आप देखेंगे कि आप चैन की, सुकून की नींद सो पा रहे हैं। जहाँ कि आप रात भर दिन भर खांसते खांसते बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे, वो सब कुछ एकदम शांत हो गया है। अब इसे कितने दिन तक खाना है, कैसे खाना है, वो सब मैं आपको आगे वीडियो में बताती रहूँगी। तो वीडियो को पूरा देखते रहिए और साथ ही साथ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। तो देखिए, हमें इसे पकाते पकाते करीबन 1 से 1.5 मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं पूरा इसका जो जूस था ना वो बढ़िया तरीके से पक गया है। हमने गैस को कर दिया है बंद। आप देखिए पूरी तरह से इसका जो जूस था ना हमारा, देखिए वो खौल के ना बाहर की तरफ आ रहा है। तो इट मीन्स हमारा ये जो नींबू है वो पक चुका है। अब इसे आप निकाल लीजिए। निकालने के बाद देखिए अब इसको ना कब खाना है, कितने दिन तक खाना है और इसे कौन खा सकता है, कौन नहीं खा सकता है। देखिए इसे हर कोई खा सकता है, पहली बात, चाहे आप प्रेग्नेंट हैं, चाहे आप बच्चे हैं, चाहे आप बुजुर्ग हैं, कोई भी हैं, इसे सब खा सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आप प्रेगनेंसी में हैं तो लौंग की मात्रा जैसे हमने 2 डाली है, आप 1 कर सकते हैं, बाकी कोई चीज़ आपको नुकसान नहीं करेगी। बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, कोई भी कर सकते हैं। इसको आपको ना सोने से पहले आपको इसे लास्ट में इसको इस तरीके से खाना है जैसे मैं खा रही हूँ। डायरेक्ट आपको इसे खाते जाना है। इसके साथ आपको किसी को कोई भी चीज़ मिलानी नहीं है और हल्का सा गुनगुना ही आपको खाना है। ज़्यादा गर्म भी नहीं खाना है और ज़्यादा ठंडा भी नहीं खाना है। जैसे ही हल्का सा गुनगुना है ना, बस उसी समय पर आप इसको पूरा नींबू को एक बार में खा लीजिए। बहुत टेस्टी लगता है। मतलब जब आप इसे बनाकर खाएंगे ना, तो अगर आपको प्रॉब्लम नहीं है ना, तो भी आप इसे खाने पर मतलब मन करेगा इसे खा लिया जाए। तो मुझे इस समय ना कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मैंने फिर भी खा लिया है क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसको छोड़ने का बिल्कुल मन नहीं करता है। तो आई होप मेरा आज का वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो ना तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से आपको इसको रात को खाकर और सिर्फ सो जाना है। इसके बाद ना आपको पानी पीना है, ना दूध पीना है, कुछ नहीं करना है। और जब तक आपकी सर्दी खांसी ठीक नहीं होती है, डेली रात को आप इसे ले सकते हैं। तो चलिए एक ऐसी नई सी अमेजिंग सी वीडियो के साथ मैं मिलूंगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।